इश्क के बिना जिंदगी फिजूल है। अंकित जी, इश्क के बिना जिंदगी फिजूल है, लेकिन इश्क के भी अपने उसूल हैं। इश्क के बिना जिंदगी फिजूल है, लेकिन इश्क के भी अपने उसूल हैं। कहते हैं इश्क में बहुत उल्फतें हैं, कहते हैं कि इश्क में बहुत सारी उल्फतें हैं, लेकिन जब आप जैसा साथी हो अंकित जी, तो हर कुछ हमें कबूल है, कबूल है, कबूल है। कुछ अच्छा होने पर जो इंसान सबसे पहले याद आता है वो आप हो अंकित जी, वो आप हो। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा अंकित जी। थैंक यू सो मच।